वाह भाई वाह, आज तो बारिश हो रही है। दुबई में बारिश अचानक से। थोड़ी देर पहले तो थंडरस्टॉर्म हो रहा था। मौसम ने अपना रुख बदल लिया है और आज दुबई में बारिश हो रही है। ये देखिए मेरे हाथ पे बारिश की बूंदें। दुबई में बारिश होना तो हमारे लिए नेमत है। हम तो बड़ा मिस करते हैं बारिश को, और जब भी बारिश होती है तो बस पकोड़े बनने तो ज़रूरी हैं। मेरी पूरी बालकनी में पानी पानी हो चुका है। इतनी तेज़ बारिश हो रही है, इतना प्यारा वेदर हो रहा है और अब ठंड भी शुरू हो गई है। बारिश तो अल्लाह ताला की रहमत होती है, और भाई यूएई में बारिश होना तो वाकई में रहमत ही है। इतना प्यारा मौसम है, क्या बादल गरज रहे हैं।